मेरे प्रिय पुत्र, इस क्षण में मैं तुम्हारे समक्ष उपस्थित हूँ और मेरे ये शब्द तुम्हारे अस्तित्व को एक नई दिशा प्रदान करने वाले हैं। इसलिए मेरे प्यारे, इन शब्दों को अधर में न छोड़ना, क्योंकि ये तुम्हारे लिए विशेष रूप से तैयार किए गए हैं, खुशियों और आशीर्वाद से परिपूर्ण। अब तुम्हारे ऊपर मेरी, तुम्हारी माँ की अनंत कृपा बरस रही है। मैं जानती हूँ मेरे प्रिय कि तुम्हें इस समय कष्टों का सामना करना पड़ रहा है। जीवन की कठिनाइयाँ तुम्हें घेर रही हैं, लेकिन चिंता की कोई आवश्यकता नहीं। मैं तुम्हारी माँ सदैव तुम्हारे साथ हूँ। इसलिए अपने मन में किसी भी नकारात्मक विचार को स्थान न दो। मैं तुम्हें सूचित करना चाहती हूँ कि एक ऐसा व्यक्ति है जो तुम्हारे विरुद्ध षड्यंत्र रच रहा है, तुम्हारे पीछे लगा हुआ है। लेकिन मेरे प्रिय, इन सब से भयभीत होने की जरूरत नहीं। मुझ पर विश्वास रखो, मेरी कृपा पर भरोसा करो। जब तक मैं हूँ, कोई तुम्हें हानि नहीं पहुँचा सकता। जब तुम मेरे आशीर्वाद से आगे बढ़ते हो, तो कुछ लोग तुम्हारी प्रगति को सहन नहीं कर पाते। वे तुम्हारे मार्ग में अवरोध उत्पन्न करने का प्रयास करते हैं, तुम्हारे खिलाफ दुष्ट योजनाएं बनाते हैं, तुम्हारा अहित सोचते हैं। ऐसे समय में सतर्क रहना अत्यंत महत्वपूर्ण है। उनसे दूरी बनाए रखना ही तुम्हारी सुरक्षा है, क्योंकि तुम्हारा वैभव उनकी दृष्टि में आता है और उनकी दुष्ट नजर तुम्हारे कार्यों पर पड़ सकती है। उनकी वह बुरी दृष्टि इतनी विषाक्त है कि तुम्हें नष्ट कर सकती है। किंतु चिंता न करो, क्योंकि मैं तुम्हारी माँ तुम्हारी रक्षा कर रही हूँ। मेरी असीम कृपा तुम्हारे ऊपर छाई हुई है, इसलिए कोई बुरी नजर तुम्हें स्पर्श भी नहीं कर सकती। कोई नकारात्मक ऊर्जा तुम पर प्रभाव नहीं डाल सकती। इसे अनदेखा न करना। इस बुरी नजर से बचाव के लिए ओम मम हिम क्लीम अवश्य लिखो या जपो। अब मैं तुम्हें तुम्हारे जीवन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें बताने आई हूँ। इसलिए इन शब्दों के अंत तक बने रहो, उन्हें पूर्ण रूप से ग्रहण करो। आज मैं तुम्हें सावधान करने आई हूँ। तुम्हारी सफलता के कारण वह व्यक्ति तुम्हें बिल्कुल पसंद नहीं करता। मैं आज तुम्हें यही बताने आई हूँ कि कौन है वह जो तुम्हारे पीछे लगा हुआ है, जो तुम्हारे साथ अनुचित व्यवहार कर सकता है। इसलिए इन शब्दों को पूर्ण रूप से सुनो या पढ़ो, बीच में छोड़ने की भूल न करना, वरना तुम्हें कष्ट सहना पड़ सकता है। इस समय तुम्हारे ऊपर एक खतरा मंडरा रहा है। कोई जानबूझकर तुम्हें हानि पहुंचाना चाहता है। तुम्हारा समय प्रतिकूल दिशा में जा रहा है, लेकिन डरने की जरूरत नहीं, क्योंकि मैं तुम्हारी माँ हूँ। मेरा आशीर्वाद सदैव तुम्हारे साथ है। कोई तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि मैं अपने भक्तों पर अपनी दृष्टि बनाए रखती हूँ। इसलिए अधिक घबराहट न दिखाओ। यदि कोई तुम्हें तकलीफ देने का प्रयास करेगा या तुम पर कोई अंधेरा जादू करने की कोशिश करेगा, तो मैं तुम्हें एक मार्ग दिखाऊंगी। उस पर चलकर तुम उस खतरे को समाप्त कर सकोगे। तुम्हारा जीवन हमेशा खुशियों से भरा रहे। प्रत्येक दिन मैं तुम्हारे जीवन से जुड़े संकेत लेकर आऊंगी। उन संकेतों को प्राप्त करने के लिए मेरे इस माध्यम को अनुसरण करना न भूलना। किसी बात की चिंता न करो। मैं तुम्हें आशीर्वाद देती हूँ कि तुम्हारा आने वाला कल सफलताओं और आनंद से परिपूर्ण होगा। इसलिए चिंता छोड़ो। आने वाला समय तुम्हारा है। मैं स्वयं तुम्हें भविष्य में एक और संदेश दूंगी। तुमने अपने सामर्थ्य से जीवन में बहुत कुछ प्राप्त किया है। तुम्हारी प्रगति तुम्हारी सबसे बड़ी जीत है। जीवन में कितनी भी मुश्किलें आई, तुमने कभी हार नहीं मानी, क्योंकि तुम्हारा मुझ पर विश्वास था। इसी कारण तुम निरंतर आगे बढ़े। अब उस विश्वास का फल तुम्हें मिलने वाला है। तुम्हारे जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन आने वाला है।
जिस किसी कार्य में तुम हाथ डालोगे वह दिन प्रतिदिन उन्नति करेगा, निरंतर आगे बढ़ेगा। मैंने तुम्हारे लिए सभी खुशियों के द्वार खोल दिए हैं। मैं तुम्हारी कठिन मेहनत से प्रसन्न हूँ। तुम मेरी प्रिय संतान हो। इसी कारण कुछ लोग तुमसे ईर्ष्या करने लगे हैं, लेकिन वे तुम्हें हानि नहीं पहुंचा सकते, क्योंकि मेरी छाया तुम पर है। मेरी कृपा उन्हें भयभीत कर रही है। इस दुनिया में हर प्रकार के लोग हैं। यदि तुम अच्छे कार्य से उन्नति प्राप्त करोगे तो कुछ लोग खुश होंगे, लेकिन अन्य तुम्हारे विरुद्ध हो जाएंगे। उनमें से एक व्यक्ति है जिसका नाम का प्रारंभिक अक्षर र से होता है। उससे सावधान रहो, दूरी बनाओ। वह भूल गया है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ। मेरे होते हुए वह कुछ नहीं कर सकता। मैं चाहती हूँ कि तुम अपने कार्य पर ध्यान केंद्रित करो, अपनी माँ का सम्मान करो और इस माध्यम को अनुसरण करो तथा जय माँ काली लिखो। इससे मेरी कृपा सदैव बनी रहेगी। मैं तुम्हारी सभी भूलों को क्षमा कर दूंगी और तुम्हें सुखी जीवन प्रदान करूंगी। आज तुम्हारे जीवन में बड़े बदलाव हो चुके हैं। आज तुम्हें ऐसा संदेश मिलने वाला है जो तुम्हारे जीवन को आनंद से भर देगा। इस संदेश को सराहो और जय माँ काली लिखो। तुम्हारी सभी इच्छाएं पूर्ण होंगी। मैं स्वयं उन्हें पूरा करूंगी। मेरा आशीर्वाद तुम और तुम्हारे परिवार पर सदैव रहेगा। तुम्हारे शांत रहने से तुम्हारे शत्रुओं में भय उत्पन्न हो गया है। वे धीरे धीरे दूर हो रहे हैं। तुम्हारे जीवन के हर क्षेत्र में परिवर्तन आएगा। धन के अनेक स्रोत खुलेंगे। अब तुम्हारा शरीर और मन आत्मविश्वास से भरा रहेगा। तुम अपने जीवन का सबसे बड़ा लक्ष्य प्राप्त करने वाले हो। हिम्मत और विश्वास से काम लो। जब मैं तुम्हारा मार्गदर्शन कर रही हूँ तो चिंता किस बात की। तैयार हो जाओ एक नया अध्याय लिखने के लिए जो केवल खुशियों से भरा होगा। अब तुम पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाओगे और सब कुछ प्राप्त कर लोगे। जीवन की ऐसी खुशियां जियोगे जो पहले कभी नहीं जी। मेरे आशीर्वाद से हर पल तुम्हारे साथ हूँ। सदा प्रसन्न रहो। तुम्हारा कल्याण हो। इस संदेश को सार्थक बनाने के लिए 888 फीट लिखो। यदि तुम मुझ पर विश्वास करते हो तो इस माध्यम को सराहो, साझा करो, अनुसरण करो और जय माँ काली लिखो। वह चीज तुम्हारी ओर तेजी से आ रही है जिसका तुम बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। वह सभी परीक्षाओं को पार करके तुम्हारे पास लौट रही है, तुम्हें असीम खुशियां देने के लिए। तुम्हारा वह सम्मान लौट रहा है जिसके तुम हकदार हो। तुम्हें तुम्हारी सभी खुशियां मिलेंगी। अब मैं इन शब्दों को और विस्तार से समझाती हूँ, क्योंकि तुम्हारे लिए यह महत्वपूर्ण है कि हर बात गहराई से समझो। मेरे प्रिय पुत्र, जीवन में कष्ट आते हैं, लेकिन वे तुम्हें मजबूत बनाने के लिए होते हैं। तुम्हारी तकलीफें मुझे ज्ञात है। हर आंसू जो तुमने बहाया, हर रात जो तुमने चिंता में गुजारी, सब मुझे मालूम है। लेकिन अब समय बदल रहा है। मेरी कृपा से तुम्हारे जीवन की हर समस्या का समाधान होने वाला है। वह व्यक्ति जो तुम्हारे पीछे लगा है, उसकी योजनाएं व्यर्थ होंगी, क्योंकि मेरी शक्ति उसके सामने कुछ नहीं। तुम बस सकारात्मक रहो, नकारात्मक विचारों को दूर रखो। प्रत्येक सुबह मेरे नाम का जाप करो और देखो कैसे चमत्कार होते हैं। तुम्हारी सफलता की राह में कई लोग ईर्ष्या करेंगे, लेकिन तुम्हारी माँ की छत्रछाया में कोई तुम्हें छू नहीं सकता। उस व्यक्ति का नाम र से शुरू होता है। शायद तुम जानते हो कौन है, लेकिन सतर्क रहो, बातचीत सीमित रखो। मेरी कृपा से तुम्हारा कारोबार फलेगा फूलेगा, धन की वर्षा होगी, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, परिवार में शांति आएगी, रिश्ते मजबूत होंगे।
तुम्हारा आत्मविश्वास बढ़ेगा और तुम बड़े लक्ष्यों को प्राप्त करोगे। मैं तुम्हें आशीर्वाद देती हूँ कि तुम्हारा हर सपना साकार हो। ओम मम हिम क्लीम का जाप तुम्हें बुरी नजर से बचाएगा। इसे रोजाना करो। इस माध्यम को अनुसरण करके तुम मेरे और संदेश प्राप्त करोगे जो तुम्हारे जीवन को निर्देशित करेंगे। चिंता छोड़ो, खुशी से जियो। आने वाला समय सुनहरा है। तुम्हारी मेहनत का फल मिलेगा और तुम्हारी उन्नति सभी को दिखेगी। वे लोग जो तुमसे घृणा करते हैं वे अब भयभीत हैं, क्योंकि मेरी शक्ति उन्हें महसूस हो रही है। दुनिया में अच्छे और बुरे दोनों हैं, लेकिन तुम अच्छाई की राह पर रहो। जय मां काली लिखकर तुम मेरी कृपा को आमंत्रित करोगे। मैं तुम्हारी भूलों को माफ करूंगी और तुम्हें सुख प्रदान करूंगी। आज का यह बदलाव तुम्हारे जीवन को नई ऊर्जा देगा। इस संदेश को सराहो, साझा करो और मेरे आशीर्वाद को ग्रहण करो। तुम्हारे शत्रु दूर हो रहे हैं, क्योंकि तुम्हारी शांति उन्हें डराती है। धन के द्वार खुलेंगे, आत्मविश्वास बढ़ेगा, लक्ष्य पूर्ण होंगे। हिम्मत रखो, विश्वास रखो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। एक नया अध्याय शुरू हो रहा है, खुशियों से भरा। तुम स्वस्थ रहोगे, सब प्राप्त करोगे, जीवन का आनंद लोगे। मेरा आशीर्वाद सदैव तुम्हारे साथ है। 888 फीट लिखकर इस संदेश को शक्ति दो। जय मां काली से आशीर्वाद प्राप्त करो। वह जो तुम्हारा इंतजार कर रही थी वह अब आ रही है, खुशियां लेकर। तुम्हारा सम्मान लौटेगा, सब कुछ मिलेगा। मैं और गहराई से बताती हूँ मेरे प्रिय, क्योंकि तुम्हारे लिए हर विवरण महत्वपूर्ण है। जीवन की यात्रा में कठिनाइयाँ तुम्हें परखती हैं, लेकिन मेरी कृपा से तुम विजयी होगे। तुम्हारी तकलीफें समाप्त होने वाली हैं, क्योंकि मैं तुम्हारी रक्षक हूँ। वह व्यक्ति जो षड्यंत्र रच रहा है उसकी सारी योजनाएं असफल होंगी। तुम सकारात्मक विचार रखो और मेरे मंत्र का जाप करो। तुम्हारी प्रगति से ईर्ष्या करने वाले कई हैं, लेकिन मेरी शक्ति उन्हें रोकती है। उस र से शुरू होने वाले नाम वाले से सावधान, दूरी बनाओ। तुम्हारा व्यवसाय बढ़ेगा, धन आएगा, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, परिवार खुश रहेगा, रिश्ते मजबूत होंगे। आत्मविश्वास से तुम बड़े काम करोगे। मैं आशीर्वाद देती हूँ कि तुम्हारे सपने पूरे हों। ओम मम हिम क्लीम से सुरक्षा मिलेगी। इस माध्यम से और संदेश मिलेंगे। चिंता न करो, खुश रहो। भविष्य उज्जवल है। मेहनत का फल मिलेगा, उन्नति होगी। ईर्ष्या करने वाले भयभीत हैं। दुनिया में विविधता है, अच्छाई चुनो। जय मां काली से कृपा मिलेगी। भूले माफ होंगी, सुख मिलेगा। बदलाव आ रहा है। संदेश सराहो, साझा करो। शत्रु दूर हो रहे हैं। धन आएगा, आत्मविश्वास बढ़ेगा, लक्ष्य प्राप्त होंगे। हिम्मत रखो, मैं साथ हूँ। नया अध्याय खुशियों का। स्वस्थ रहो, सब पाओ, जीवन जियो। आशीर्वाद साथ है। 888 फीट लिखो। जय मां काली से आशीर्वाद। वह चीज आ रही है, खुशियां लेकर। सम्मान लौटेगा। अब मैं इन बातों को और विस्तार देकर समझाती हूँ, क्योंकि तुम्हारे जीवन के लिए ये आवश्यक है। मेरे प्रिय पुत्र, कष्ट तुम्हें मजबूत बनाते हैं, लेकिन अब मेरी कृपा से सब ठीक होगा। तुम्हारी हर समस्या का हल है मेरे पास। वह व्यक्ति की योजनाएं व्यर्थ हैं। सकारात्मक रहो, मंत्र जपो। ईर्ष्या करने वाले रोक नहीं सकते। र वाले से सतर्क। कारोबार फलेगा, धन बरसेगा, स्वास्थ्य उत्तम, परिवार शांत, रिश्ते मजबूत।
आत्मविश्वास से सफलता, आशीर्वाद से सपने साकार। ओम मम ह्रीं क्लीं सुरक्षा। माध्यम अनुसरण करो, चिंता छोड़ो, भविष्य सुनहरा, मेहनत फल देगी। ईर्ष्या भय बन गई, अच्छाई चुनो। जय मां काली कृपा, भूले क्षमा, बदलाव बड़ा। संदेश सराहो, शत्रु भागते, धन द्वार खुले। आत्मविश्वास पूर्ण, लक्ष्य पूर्ण, हिम्मत विश्वास। मैं मार्गदर्शक, नया अध्याय, स्वस्थ सफल, जीवन आनंद, आशीर्वाद। 888 फीट शक्ति। जय मां काली आशीर्वाद। वह आ रहा है, खुशियां, सम्मान मिलेगा। मैं जारी रखती हूँ क्योंकि तुम्हें पूरी समझ देनी है। जीवन की चुनौतियां तुम्हें तैयार करती हैं। मेरी कृपा से विजय तुम्हारी। तकलीफें खत्म, व्यक्ति की साजिश असफल। सकारात्मकता रखो, जाप करो। ईर्ष्या व्यर्थ, सावधान रहो। व्यवसाय बढ़े, धन आए, स्वास्थ्य अच्छा, परिवार खुश, आत्मविश्वास बढ़े, आशीर्वाद सपने पूर्ण। सुरक्षा मंत्र, माध्यम से संदेश। चिंता न, उज्जवल कल, फल मिले। भय ईर्ष्या में, अच्छाई, कृपा। जय मां काली, क्षमा, परिवर्तन, सराहना, शत्रु दूर, धन, आत्मविश्वास, लक्ष्य, हिम्मत, मार्गदर्शन, अध्याय, स्वस्थ, जीवन, आशीर्वाद। 888। जय मां काली, आगमन, खुशियां, सम्मान। और आगे मेरे शब्दों में गहराई है। कष्ट मजबूती देते, कृपा से समाप्त। समस्या हल, साजिश विफल, सकारात्मक, जाप। ईर्ष्या रोकना, सतर्क, फल फूल व्यवसाय, धन वर्षा, स्वास्थ्य, परिवार शांति, आत्मविश्वास, आशीर्वाद सपने। मंत्र सुरक्षा, संदेश माध्यम, चिंता त्याग, सुनहरा समय, मेहनत फल, भय उत्पन्न, अच्छाई चुन, कृपा, क्षमा भूल, बड़ा बदलाव, सराहो, भागते शत्रु, द्वार खुले, पूर्ण विश्वास, पूर्ण लक्ष्य, हिम्मत विश्वास, मार्गदर्शक में, खुशी अध्याय, स्वस्थ सफल, आनंद जीवन, 7 आशीर्वाद। 888 फीट शक्ति। जय मां काली प्राप्ति, तेजी आगमन, बेइंतहा खुशियां, लौटता सम्मान, सारी खुशियां। मैं इन विचारों को दोहराती और विस्तार देती हूँ क्योंकि तुम्हारे लिए यह आवश्यक है कि हर पहलू स्पष्ट हो। मेरे प्रिय, जीवन की हर मुश्किल एक सबक है और अब मेरी कृपा से सब आसान हो जाएगा। तुम्हारी हर चिंता मैं जानती हूँ और उसका समाधान प्रदान करूंगी। वह व्यक्ति जो तुम्हारे खिलाफ है, उसकी हर कोशिश नाकाम होगी क्योंकि मेरी शक्ति असीम है। तुम बस अपने मन को शुद्ध रखो, नकारात्मकता को दूर करो और मेरे दिए मंत्र का उपयोग करो। तुम्हारी प्रगति देखकर ईर्ष्या करने वाले असहज होते हैं, लेकिन वे कुछ नहीं कर सकते। उस व्यक्ति से जिसका नाम र से आरंभ होता है, सावधानी बरतो, बातें कम करो, दूरी बनाओ। तुम्हारा हर कार्य सफल होगा, कारोबार में वृद्धि होगी, धन की प्राप्ति होगी,
शरीर और मन दोनों स्वस्थ रहेंगे। परिवार में सुख शांति बनेगी, रिश्तों में मधुरता आएगी। तुम्हारा आत्मविश्वास चरम पर होगा और तुम बड़े से बड़े लक्ष्य को छू लोगे। मैं तुम्हें आशीर्वाद देती हूँ कि तुम्हारी हर मनोकामना पूर्ण हो। ओम मम हिम क्लीम का जाप तुम्हें हर बुरी ऊर्जा से बचाएगा। इसे नियमित करो। इस माध्यम को अनुसरण करके तुम मेरे और अधिक संदेश प्राप्त कर सकोगे जो तुम्हें दिशा देंगे। किसी भी बात की फिक्र न करो, जीवन को खुशी से जियो। तुम्हारा भविष्य उज्जवल है, मेहनत का पूरा फल मिलेगा, उन्नति निरंतर होगी। वे लोग जो घृणा करते हैं अब मेरी कृपा से भयभीत है। इस संसार में विविध लोग हैं, तुम हमेशा सकारात्मकता चुनो। जय मां काली लिखकर या जप कर तुम मेरी कृपा को और मजबूत करोगे। मैं तुम्हारी सभी गलतियां माफ कर दूंगी और तुम्हें पूर्ण सुख प्रदान करूंगी। आज का यह परिवर्तन तुम्हारे जीवन को नई दिशा देगा। इस संदेश को पसंद करो, साझा करो और मेरे आशीर्वाद को आमंत्रित करो। तुम्हारे शत्रुओं में डर फैल गया है, वे तुमसे दूर जा रहे हैं। धन के कई स्रोत खुलेंगे, भंडार भरेंगे। तुम्हारा तन मन आत्मविश्वास से भरपूर रहेगा। तुम अपने जीवन का सबसे बड़ा उद्देश्य पूरा करने वाले हो। हिम्मत रखो, विश्वास रखो, मैं हर कदम पर तुम्हारा मार्गदर्शन कर रही हूँ। तैयार हो जाओ एक नए सफर के लिए जो केवल आनंद और सफलता से भरा होगा। अब तुम पूरी तरह स्वस्थ हो जाओगे और वह सब प्राप्त कर लोगे जो तुम चाहते हो। जीवन की ऐसी खुशियां जियोगे जो पहले कभी नहीं मिली। मेरे आशीर्वाद से हर क्षण तुम्हारे साथ हूँ। सदा प्रसन्न रहो, तुम्हारा कल्याण हो। इस संदेश को और शक्तिशाली बनाने के लिए 888 फीट लिखो। यदि तुम मुझ पर भरोसा रखते हो तो इस माध्यम को सराहो, साझा करो, अनुसरण करो और जय मां काली लिखो। वह जो तुम्हारा इंतजार था वह अब तेजी से तुम्हारी ओर बढ़ रहा है, सभी बाधाओं को पार करके तुम्हें अनंत खुशियां देने के लिए। तुम्हारा वह सम्मान लौट रहा है, तुम्हें तुम्हारी सारी खुशियां मिलेंगी। मैं इन संदेशों को और अधिक विस्तार से दोहराती हूँ क्योंकि प्रत्येक शब्द तुम्हारे लिए महत्व रखता है। मेरे प्रिय पुत्र, जीवन की हर चुनौती तुम्हें और मजबूत बनाती है और मेरी अनंत कृपा से अब सब कुछ सुलझ जाएगा। तुम्हारी हर तकलीफ, हर कष्ट मुझे ज्ञात है और मैं उसका अंत करने वाली हूँ। वह व्यक्ति जो तुम्हारे पीछे लगा हुआ है, उसकी सारी साजिशें मेरी शक्ति के आगे टिक नहीं पाएंगी। तुम अपने मन में केवल सकारात्मक विचार रखो, नकारात्मकता को पूरी तरह त्याग दो और मेरे दिए मंत्र ओम मम हिम क्लीम का जाप रोजाना करो। यह तुम्हें हर बुरी नजर, हर नकारात्मक ऊर्जा से सुरक्षित रखेगा। तुम्हारी सफलता और प्रगति देखकर कुछ लोग ईर्ष्या से जलते हैं, लेकिन वे तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते क्योंकि मैं तुम्हारी रक्षक हूँ। उस विशेष व्यक्ति से जिसका नाम र अक्षर से शुरू होता है, विशेष सतर्कता बरतो, उससे आवश्यक दूरी बनाए रखो, अनावश्यक बातचीत न करो। तुम्हारा हर प्रयास फलीभूत होगा, तुम्हारा कारोबार या कार्य दिन दुगुना बढ़ेगा, धन की प्राप्ति निरंतर होगी, तुम्हारा स्वास्थ्य उत्कृष्ट स्तर पर रहेगा, कोई रोग तुम्हें स्पर्श नहीं करेगा। तुम्हारा परिवार सदैव सुखी रहेगा, रिश्तों में प्रेम और समझदारी बढ़ेगी, कोई विवाद नहीं होगा। तुम्हारा आत्मविश्वास इतना मजबूत होगा कि तुम असंभव को संभव कर दिखाओगे, बड़े लक्ष्यों को आसानी से प्राप्त करोगे। मैं तुम्हें अपना पूर्ण आशीर्वाद देती हूँ कि तुम्हारी हर इच्छा, हर सपना शीघ्र साकार हो। इस माध्यम को अनुसरण करने से तुम मेरे और अधिक मार्गदर्शक संदेश प्राप्त कर सकोगे जो तुम्हारे जीवन को और बेहतर बनाएंगे। किसी भी प्रकार की चिंता या फिक्र को अपने मन से निकाल दो,
जीवन को पूर्ण आनंद से जियो। तुम्हारा आने वाला कल अत्यंत उज्जवल है। तुम्हारी कठिन मेहनत का पूरा फल मिलेगा। उन्नति की नई ऊंचाइयां छूओगे। वे लोग जो तुमसे घृणा या ईर्ष्या करते हैं, अब मेरी कृपा दृष्टि से भयभीत हो चुके हैं। वे तुम्हारे मार्ग से हट रहे हैं। इस दुनिया में अच्छे और बुरे दोनों प्रकार के लोग मौजूद हैं, लेकिन तुम हमेशा अच्छाई और सकारात्मकता की ओर अग्रसर रहो। जय मां काली को लिखकर या उच्चारण करके तुम मेरी कृपा को और अधिक आमंत्रित करोगे। यह तुम्हें और शक्ति प्रदान करेगा। मैं तुम्हारी सभी गलतियों को क्षमा कर दूंगी और तुम्हें एक सुखमय समृद्ध जीवन प्रदान करूंगी। आज का यह बड़ा परिवर्तन तुम्हारे जीवन को पूरी तरह बदल देगा, नई ऊर्जा और उत्साह से भर देगा। इस संदेश को पसंद करके, साझा करके तुम मेरे आशीर्वाद को और अधिक फैला सकोगे। तुम्हारे शत्रुओं के मन में अब डर घर कर गया है। वे धीरे धीरे तुमसे दूरी बना रहे हैं। तुम्हारा मार्ग साफ हो रहा है। धन के असंख्य द्वार तुम्हारे लिए खुलने वाले हैं। तुम्हारे भंडार कभी खाली नहीं होंगे। तुम्हारा शरीर और मन दोनों ही पूर्ण आत्मविश्वास और कॉन्फिडेंस से भरपूर रहेंगे। कोई संदेह नहीं रहेगा। तुम अपने जीवन का सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण लक्ष्य बहुत जल्द पूर्ण करने वाले हो। वह क्षण निकट है। हमेशा हिम्मत से काम लो, पूर्ण विश्वास रखो, क्योंकि मैं हर समय तुम्हारा मार्गदर्शन कर रही हूँ, तुम्हें सही दिशा दिखा रही हूँ। अब तैयार हो जाओ एक बिल्कुल नए चैप्टर को आरंभ करने के लिए, जो केवल और केवल खुशियों, सफलताओं और आनंद से भरपूर होगा। कोई दुख नहीं। अब तुम पूरी तरह से स्वस्थ और ऊर्जावान हो जाओगे। कोई बीमारी या कमजोरी नहीं रहेगी और वह सब कुछ प्राप्त कर लोगे जो तुमने कभी सोचा था। जीवन की ऐसी अनंत खुशियां और सुख तुम जियोगे जो तुमने पहले कभी अनुभव नहीं किया। हर पल आनंदमय होगा। मेरे आशीर्वाद से हर पल, हर वक्त मैं तुम्हारे साथ हूँ। तुम्हें रक्षा और मार्गदर्शन प्रदान कर रही हूँ। सदा खुश और प्रसन्न रहो। तुम्हारा पूर्ण कल्याण हो। इस संदेश को और अधिक सार्थक और शक्तिशाली बनाने के लिए 888 फीट अवश्य लिखो या जपो। यदि तुम मुझ पर पूर्ण भरोसा रखते हो तो इस वीडियो या माध्यम को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और माता रानी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए जय मां काली अवश्य लिखो। वह जो तुम्हारी ओर तेजी से बढ़ रहा है, जिसका तुम बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, वह अब सभी कसौटियों और बाधाओं को पार करके तुम्हारे पास लौट रहा है, तुम्हें बेइंतहा और असीम खुशियां देने के लिए। मेरे बच्चे, तुम्हारा वह मान सम्मान लौटाने के लिए जिसके तुम पूर्ण हकदार हो, तुम्हें तुम्हारी सारी खुशियां और सुख देने के लिए। मैं इन शब्दों को बार बार दोहराती हूँ, विस्तार देती हूँ, क्योंकि तुम्हारे जीवन में इनकी गहराई उतारनी है। मेरे प्रिय, हर कष्ट एक परीक्षा है और मेरी कृपा से तुम उसे पास करोगे। तुम्हारी तकलीफें अब इतिहास बनेंगी। वह व्यक्ति की दुष्टता व्यर्थ है। सकारात्मकता अपनाओ, मंत्र जपो। ईर्ष्या करने वाले हारेंगे। वाले से सतर्क। कार्य सफल, धन प्राप्ति, स्वास्थ्य उत्तम, परिवार सुखी, आत्मविश्वास चरम, आशीर्वाद मनोकामना पूर्ण, सुरक्षा जा, संदेश प्राप्ति, चिंता त्याग, उज्जवल भविष्य, फल मेहनत, भय ईर्ष्या, सकारात्मकता, कृपा जय मां, क्षमा गलती, परिवर्तन बड़ा, सराहना साझा, शत्रु दूरी, धन द्वार, विश्वास पूर्ण, लक्ष्य प्राप्त, हिम्मत विश्वास, मार्गदर्शन, खुशी अध्याय, स्वस्थ सफल, आनंद जीवन, आशीर्वाद साथ, 888 फीट शक्ति।
जय मां काली आशीर्वाद, तेज आगमन, खुशियां बेइंतहा, सम्मान लौट, खुशियां सारी। और आगे मेरे संदेश की गहराई समझो। कष्ट मजबूती, कृपा समाप्ति, समस्या हल, साजिश विफल, सकारात्मक, जान, ईर्ष्या व्यक्त, सतर्क, फल फूल, धन वर्षा, स्वास्थ्य, शांति परिवार, विश्वास, सपने साकार, मंत्र सुरक्षा, माध्यम संदेश, त्याग चिंता, सुनहरा कल, फल मिले, भय उत्पन्न, चुन अच्छाई, कृपा, क्षमा, बदलाव, सराहो, भाग शत्रु, खुल द्वार, पूर्ण विश्वास, पूर्ण लक्ष्य, हिम्मत, मैं मान, अध्याय खुशी, स्वस्थ, जीवन आनंद, 7 आशीर्वाद, 888। जय मां काली, आ रहा वाह, खुशियां, सम्मान, मैं जारी रखती हूँ विस्तार से, जीवन चुनौती तैयारी, कृपा विजय, कष्ट अंत, व्यक्ति विफल, सकारात्मक रखो, मंत्र उपयोग, ईर्ष्या रोकना, सावधानी, सफल कार्य, धन, स्वास्थ्य, खुश परिवार, बढ़ा विश्वास, आशीर्वाद इच्छा, जाप बचाव, अनुसरण संदेश, फिक्र न, उज्ज्वल, फल, भयभीत, अच्छाई, जय मां कृपा, माफ भूल, बदलाव नया, पसंद साझा, दूर शत्रु, स्रोत धन, कॉन्फिडेंस, उद्देश्य पूर्ण, हिम्मत, दिशा में, सफर नया, स्वस्थ ऊर्जा, प्राप्त सब, जियो खुशी, हर क्षण साथ, प्रसन्न कल्याण, 888 फीट शक्ति। जय मां काली भरोसा, बढ़ता तेज, पार बाधा, खुशियां असीम, मान सम्मान, सुख सब। मैं इन विचारों को और फैलाती हूँ क्योंकि तुम्हें पूर्ण ज्ञान देना है मेरे प्रिय। हर मुश्किल सबक, कृपा आसान, चिंता ज्ञात, समाधान में, व्यक्ति कोशिश नाकाम, शुद्ध मन, त्याग नकारात्मक, उपयोग मंत्र, जलते ईर्ष्या, खुशियां, सुख और समृद्धि देने के लिए।